ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट। इसके अलावा भी फोनिक साउंड होता है जो हमें राइटिंग करने में इजी पड़ता है। यदि हमें ये फोनिक साउंड बनने लगा तो हमें वर्ड्स लिखना इजी हो जाएगा। तो चलिए आज हम फोनिक साउंड सीखते हैं। फोनिक साउंड। फोनिक साउंड। ए अ, ए अ, बी ब, बी ब, सी क, सी क, डी ड, डी ड, ई ए, ई ए, एफ फ, एफ फ, जी ग, जी ग, एच ह, एच ह, आई ई, आई ई, जे ज, जे ज, के का, के का, एल ल, एल ल, एम म, एम म, एन न, एन न, ओ ओ, ओ ओ, पी प, क्यू क्व, क्यू क्व, आर र, आर र, एस स, एस स, टी ट, टी ट, यू अ, यू आ, वी व, वी व, डब्लू वो, डब्लू वो, एक्स एक्स, एक्स एक्स, वाई या, वाई या, जेड ज, जेड ज। अब डेली प्रैक्टिस करिए फोनिक साउंड की। इससे आप वर्ड्स बनाना, स्पेलिंग लिखना इजीली सीख जाएंगे। यदि आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपसे 2 वर्ड 3 वर्ड इजीली लिखना बनने लगेंगे। बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक करना नहीं भूलना।